रात को एमा लैपटॉप पर काम कर रही थी, तभी उसकी बिल्ली विस्कस आकर कीबोर्ड पर लेट गई और गहरी नींद में सो गई। अचानक लैपटॉप पर अजीब-अजीब चीजें होने लगी। ईमेल भेजे जा रहे थे, नए टैब खुल रहे थे, यहाँ तक कि ऑनलाइन पिज्जा भी ऑर्डर हो गया। एम्मा हंस पड़ी और बोली, वाह, मेरी बिल्ली तो ओवरटाइम काम कर रही है। जब पिज्जा डिलीवरी आई, विस्कस उठकर खिंचाई करता और ऐसे बैठ गया जैसे कह रहा हो,